रिफत नसीम और आप देख रहे हैं खबर आसनसोल, स्पॉन्सर्ड बाय हमजा कलेक्शन। हमजा कलेक्शन, नूरानी मॉडस्ट वेयर एंड एक्सेसरीज, रानी मॉडस्ट वेयर एंड एक्सेसरीज, मिडवेस्ट हॉस्पिटल एंड मेडिकल इंस्टीट्यूट, वेस्ट हॉस्पिटल एंड मेडिकल इंस्टीट्यूट, फास्ट शाइन नर्सिंग होम, फास्ट शाइन नर्सिंग होम। बुलेटिन की शुरुआत एहतजाजी खबरों के साथ। जी हाँ, पिछले कुछ दिनों से केएनयू में चल रहे तलबा एहतजाज ने आज एक नया मोड़ ले लिया है। याद हो कि तलबात के जरिए लगातार किए जा रहे मुजाहरे और मांग के बाद ऑनलाइन इम्तहान लेने की बात मान ली गई थी, लेकिन कल रात नया नोटिस बोर्ड पर चस्पा होते ही फिर से केएनयू जंगी मैदान में तब्दील हो गया। दरअसल इस नोटिस में ऑफलाइन इम्तहान की बात बोली गई है, जिससे तलबा दरहम बरहम हो गए और एक बार फिर से केएनयू में बवाल देखने को मिला। इस बार सड़क जाम कर एहतजाज करने की कोशिश की गई, लेकिन पुलिस के अमल दखल के जरिए इसे रोक लिया गया। और तो और, एक तलबा के जरिए खुदकशी करने की कोशिश की खबर भी सामने आई है। वहीं अब ये मुद्दा तूल पकड़ता हुआ सियासी गलियारों तक पहुंच गया है। जी हाँ, इस तहरीक में तलबा की हिमायत में उतरे जमुड़िया के एमएलए हरे राम सिंह, वहीं भाजपा नेता बापी चटर्जी भी तलबा की हिमायत की है। आखिर ये तहरीक किस मोड़ पर थमेगी और आखिरी फैसला क्या होगा, ये अभी बता पाना मुश्किल है। लेकिन इन सबको देखकर ये जरूर बताया जा सकता है कि इस सबसे तालीम का नुकसान जरूर हो रहा है। পরীক্ষা হবে কালকে দিচ্ছে কি না অফলাইন হবে, যখন চারটি ইউনিভার্সিটি করলো অনলাইন, এখানে কেন করবে না? এ তো এখানে ম্যানেজমেন্টের বদমাশি আছে, বিক্ষোভ এরা প্রদর্শন করছে, ওটা দেখতে হবে। আর ওটা অনলাইন করলে ভালো হবে, অনলাইন এরা চাইছে, অনলাইন করুক। তো এই যে একবার অফলাইন একবার অনলাইন, ছাত্ররা বিপদে পড়ছে, কাকে দায়ী? নিশ্চয়ই দায়িত্ব এইখানে ইউনিভার্সিটি যে প্রবন্ধন আছে ওই করছে, দায়িত্ব ওই আছে। প্রবলেম নেই, এটা যে হচ্ছে রোড ব্লক হচ্ছে, দুদিন থেকে আন্দোলন চলছে, এটা তো সারা জিম্মারি যে আছে এর উপরে আছে, ম্যানেজমেন্ট উপরে আছে। সমগ্র পশ্চিমবাংলা জুড়ে যে শিক্ষাঙ্গনে দুর্নীতির যে জোয়ার চলছে, সেই জোয়ারে আমরা দেখতে পেলাম একের পর এক নাম উঠে আসছে, এবং পার্থ চ্যাটার্জি থেকে শুরু করে এক এক নেতা মন্ত্রী, তৃণমূলের প্রত্যেকটা স্তরের নেতা মন্ত্রীরা যেভাবে যুক্ত, তাদের ছেলে মেয়েদের অ্যাডমিশন করানো থেকে শুরু করে সামগ্রিকভাবে স্বজন পোষণে পুরো তৃণমূল দলটা নিযুক্ত হয়ে রয়েছে, ঠিক তারই একরকম ছবি আমরা আজকে আসানসোলেও দেখলাম। আসানসোলে কাজী নজরুল ইউনিভার্সিটিতে আমরা দেখলাম ছাত্ররা ব্যাপকভাবে আন্দোলনরত হয়েছেন, কারণ একই কথা, সেখানেও চরম দুর্নীতির ছায়া দেখা যাচ্ছে। এবং সবথেকে দুর্ভাগ্যজনক ব্যাপার যে এখনও অবধি ইউনিভার্সিটি ডিসাইড করতে পারেনি যে পরীক্ষা অনলাইনে হবে না অফলাইনে হবে, ফর্ম ফিল আপ অনলাইনে হবে না অফলাইনে হবে। এবং গতকাল রাত্রে নোটিশ করে দেওয়া হয়েছে যে প্রত্যেককে অনলাইনে নয় অফলাইনে এসে করতে হবে, এবং ফর্ম ফিল আপ করতে হবে, এবং পরীক্ষা বা যাবতীয় বিষয় আদি আছে সেগুলো করতে হবে। সুতরাং বারংবার এরকমভাবে ছাত্রদেরকে হেনস্থা করা হচ্ছে, এবং তাদের ওপর যে মেন্টাল একটা টর্চার চালাচ্ছে রাজ্য সরকার, এক হাতে তো দুর্নীতিতে, চূড়ান্ত দুর্নীতিতে মাথা অবধি ডুবে আছে তৃণমূল কংগ্রেসের পরিচালিত এই যে শিক্ষা ব্যবস্থা আছে,
যেখানে শিক্ষা মন্ত্রী থেকে শুরু করে প্রত্যেকে দুর্নীতিগ্রস্ত এবং একই রকমভাবে ছাত্রদের জীবন নিয়ে ছেলে খেলা শুরু করে দিয়েছে। আজকে আমাদের এই কাজী নজরুল ইউনিভার্সিটির আন্ডারে দুর্গাপুর কলেজের এক ছেলে আত্মহত্যা করতে পর্যন্ত চলে গেছিলো আজকে এই অত্যাচারের প্রতিবাদে। এবং আজকে হাইওয়ে জ্যাম করে ছাত্ররা পড়াশোনা ছেড়ে তারা হাইওয়ে জ্যাম করতে, ন্যাশনাল হাইওয়ে আসানসোলের জ্যাম করতে বাধ্য হয়েছে। কোন জায়গায় শিক্ষা ব্যবস্থাকে এনে দিয়েছে তৃণমূল পরিচালিত এই রাজ্য সরকার? জ্যামের জন্য আগে আন্দোলন করা হয়েছে তিনবার, কিন্তু তখন আমাদেরকে বলা হয়েছিল, একটা নোটিশ দিয়ে থামিয়ে দেওয়া হয়েছিল যে হ্যাঁ আমরা রাজি আছি, আমরা বৈঠক করব, তারপরে তোমাদের ফাইনাল নোটিশ দেবো। কিন্তু আজকে বৈঠক, কালকে বৈঠকটা হওয়ার কথা ছিল, সেটা শিক্ষামন্ত্রী ক্যান্সেল করে দিয়েছিলেন। তারপরে আমাদেরকে সব কিছু বলে দেওয়া হলো, আমাদের রাজ্যমন্ত্রী বলে দিয়েছিলেন যে সব কিছু বিশ্ববিদ্যালয়ের উপর ছাড়া হোক, বিশ্ববিদ্যালয় প্রশাসন যা নেবে না আমাদের সেটা মেনে নিতে হবে। আমরা ইয়ে করার পর আমাদের বললো যে ঠিক আছে, তোমাদের আমরা রাজি আছি, শুধু সরকার রাজি হলেই আমরা রাজি। কিন্তু আমাদের মিথ্যে আশ্বাস দিয়ে আমাদেরকে বাড়ি পাঠিয়ে দেওয়া হয়েছিল সেদিন আন্দোলনে, তারপর অনলাইন নোটিশ দিয়ে আমাদের বাড়ি পাঠিয়ে দেওয়া হলো। তারপর আমরা যখন আমরা বাড়ি যাই, কালকে আমাদের নোটিশ আসার কথা আসেনি, নোটিশ এসেছে আমাদের অফলাইনে এক্সাম হবে, তার জন্য রাত্রি 12টার সময়, কারণ ওনারা জানেন যে আমরা হুট করে কোনো আন্দোলন করতে পারবো না। শনিবার কলেজ বন্ধ এবং রবিবারও কলেজ বন্ধ, সোমবার থেকে এক্সাম শুরু, সেই কারণে আমরা কোনো আন্দোলন করতে পারবো না। সেই জন্য ওনারা আমাদের এইভাবে নোটিশটা রাতারাতি পাস করে, তাই আমরা আজকে সবাই জড়ো হয়েছি, তাই আমাদের এই আন্দোলন, আমরা অনলাইন নোটিশ চাই। নোটিশটা কি তোমরা মানছো না? না, নোটিশটা আমরা মানছি না। সব এমপিরা অনলাইন অনলাইন হচ্ছে, সব ইউনিভার্সিটি অনলাইন, কিন্তু আমাদের ইউনিভার্সিটি হচ্ছে না। আমার নামটা পারমিতা কর্মকার, বিবি কলেজ। আমাদের তোমাদের এই দাবিটা হচ্ছে অনলাইন এক্সামিনেশন নিয়ে। আমাদের জেনারেল সেমিস্টার হয় 90 days-এর মধ্যে একটা এক্সাম ক্যালেন্ডার হয়, ঠিক আছে, এবং একটা অফলাইন এক্সাম যদি নেওয়া হয় তো মিনিমাম 3-4 মাস আগে তো বলা উচিত স্টুডেন্টদেরকে, এক মাসের মধ্যে অফলাইন পরীক্ষা দেওয়া। আর এক একটা লয়ের সিলেবাস প্রচণ্ড ভাস, এগুলো নিয়ে কি করে স্টুডেন্টরা পড়াবে? পড়াশোনা হয়েছে অনলাইন, সোমবার থেকে তো পরীক্ষা, তো এই নিয়ে পরে মানে হঠাৎ আবার রাত্রেবেলায় নোটিশ, এখন আপনাদের যে দাবি? আমরা তো মানে নিরুপায় নিরুপায়, আমাদের কিছু করার নেই, আমাদের ভবিষ্যৎ অন্ধকার। এরকম যদি ভিসিক আমাদের সঙ্গে গেম খেলতে থাকে তাহলে আমরা কি করে পারবো? আপনার নাম? আমার নাম শ্রী গোপাল তিওয়ারি। রাতে কেন আমাদের এক্সামকে অনলাইন নিতে হবে? তাদেরকে বলে দিচ্ছি চারবার আজকে নিয়ে হয়ে গেল। ইউনিভার্সিটি আমাদের জন্য তালা মেরে রেখে দিয়েছে, আমাদের জন্য তালা মেরে রেখে দিয়েছে। আমি ল কলেজ দুর্গাপুরের ছাত্র, 6th semester। অজয় পণ্ডিত। এখন কি করবে? এখন কি ভিসি ভিসিকে ডাকা হোক, না হলে আমি একটা কিন্তু সুসাইড অ্যাটেম্প করে নেব। দায়িত্ব কিন্তু ভিসি হবে, ডাইরেক্টলি বলে দিলাম। আর পুলিশ প্রশাসন কেন পুলিশ প্রশাসন ফোর্স দিচ্ছে না? আমি ভিসি এসে রিজন চেঞ্জ করব, ভিসি চেঞ্জ করুক ভিসি, এটা আমার বক্তব্য। ব্যাস, ফাইনালি কথা বলে দিলাম, কোনো এক্সকিউজ চলবে না, ইয়েস অর নো এর মধ্যে জবাব দিতে হবে, এটা আমার ডাইরেক্টলি কথা। অনলাইন ডিক্লেয়ার করো, অনলাইন ডিক্লেয়ার করো। কেন কালকে আমাদের সাথে ফ্রডগিলি করেছে? একটা অনলাইনে একটা নোটিস ইস্যু করলো, সবাই হাসি মুখে বাড়ি ফিরে গেল, কিন্তু আবার তারা কান্নার জলে মানে আবার ফিরে আসতে হলো তাদেরকে। কেন ভিসি আমাদের সাথে ফ্রড কেন করছে? আমাদের ইউনিভার্সিটি আমাদের জন্যই তালা বন্ধ ইউনিভার্সিটি। আমি শান্তিপূর্ণভাবে করছিলাম, দেখছি যে ভিসি এখন পর্যন্ত আসেনি, আমাকে এই স্টেপটা নিতে হলো। বলে आप देख रहे हैं कि कितना दिन से यहाँ पर हजारों का संख्या में स्टूडेंट आ रहा, गर्मी में सुबह से लेकर शाम तक रह रहा, लेकिन अंदर में जो वीसी सर बैठे हुए हैं, पता नहीं उनका दिल पत्थर है, जो उनको जरा सा तरस नहीं आ रहा बच्चा लोग का ऊपर। आज ही बच्चा अगर ऊपर जाके सुसाइड करने पर मजबूर हुआ है, जाके अगर कुछ करता तो उसका जिम्मेदार कौन होगा? पहला बार ऐसा देखा गया इतिहास में कि एक यूनिवर्सिटी का जो है वाइस चांसलर एक तो नोटिस को बाहर करता है, दूसरे दिन बोलता है कि मीटिंग कैंसिल हो गया, एग्जाम जैसे होगा वैसे होगा। मजाक बना के रख दिया यूनिवर्सिटी को, एक तानाशाही हुकूमत। यहाँ पर हम लोग का एक ही डिमांड है कि एग्जाम ऑनलाइन होगा और वीसी रिजाइन करे, वीसी को यहाँ से हटाए। एक छात्र को देखा गया कि वो सुसाइड का अटेम्प्ट कर रहा था, तो वो इस हद तक पहुँचे कौन, इसका जिम्मेदार कौन है? हम तो खबर में पढ़े हैं कि एक जो है छात्रों छात्री का जो है हार्ट अटैक हो गया, हम सुने, तो इसका जिम्मेदार कौन है?
अचानक ऐसा नोटिस आप डालते हैं कि ऑनलाइन एग्जाम होगा, फिर आप अचानक देते ऑफलाइन होगा, जिसका वजह से उसका हार्ट अटैक हो जाता है। हम चेतावनी देना चाहते हैं काजी नजरुल यूनिवर्सिटी का एडमिनिस्ट्रेशन को कि अगर आप ऑनलाइन एग्जाम नहीं लीजिएगा तो जब तक हमको यहाँ प्रोटेस्ट में बैठे रहना पड़ेगा, हम पीसफुली प्रोटेस्ट में बैठेंगे, स्टूडेंट का साथ आखिरी दम तक लड़ेंगे हम। आपका नाम बोलिए। शाहजेब अब्बास, काजी नजरुल यूनिवर्सिटी। बरसात के मौसम को ध्यान में रखते हुए प्रशासन मुस्तैद दिख रही है। आज विधान उपाध्याय की निगरानी में एक टीम डीआरएम परमानंद शर्मा से मिली और जहां जहां रेलवे के इलाके में नाले हैं इनकी साफ सफाई को लेकर डीआरएम से एनओसी की मांग की गई। याद हो कि पिछले साल की तरह इस साल भी लोगों को परेशानी ना उठानी पड़े, इसके लिए हर मुमकिन कदम उठाए जा रहे हैं। वहीं इस वफद में अभिजीत घटक, वसीम उल हक, आर के मिश्रा और रेलवे की जानिब से डीआरएम एम के मीना, कमांडेंट चंदन मोहन मिश्रा वगैरह भी मौजूद रहे। डीआरएम ने यकीन दहानी कराई कि इसमें रेलवे की तरफ से हर मुमकिन मदद की जाएगी। दिवाला निकल गया, मैं साफ सब एक में देखो कुछ देता मांगता है। গতকাল আমরা আমরা গত বছর যেভাবে জলে মানুষের জীবন নষ্ট করেছিল, মানুষের ঘর বাড়ি নষ্ট করেছিল, মানে মানুষকে অসুবিধায় ফেলেছিল, সেটা দেখার পর আমরা সবাই দায়িত্ব পাওয়ার পর আমরা গতকালকে আমরা ঘুরেছি পুরো আসানসোলটায়, যতগুলো হাইড্রোলেন আছে, হাইড্রোলেনের কিছু কিছু জায়গা আছে যেগুলো রেলের মধ্যে পড়ছে, যে অসুবিধাগুলো পড়ছিল সেটা আমরা গতকালে আলোচনা করেছিলাম যে আজকে আসবো, আজকে আমরা দেখা করে ওটা আমরা দিয়েছি। সাথে সাথে বললেন যে না, আমাদের কোনো ওটা নেই, আমরা এনওসি দিচ্ছি এবং ওই কাজগুলো আপনারা করতে পারবেন। এনওসি আমরা আজকে হয়েছি। सर कहाँ का सर एनओसी दिया आपने? पार्क में जो है वहाँ, और एक है बस्ती बाजार में, एक तो वहाँ जो रेल पुल है वहाँ भी, जहाँ जहाँ उनका आराडंगा में है, जहाँ जहाँ उनका जमीन है, जहाँ जहाँ हम लोग का पानी जाएगा, ड्रेन जाएगा, आप लोग साफ सफाई करेंगे। नाजरीन, वक्त तो चला है मुख्तसर से वक्फे का। नूरानी नाम तो सुना ही होगा, अपने बुक डिपो के लिए फेमस नूरानी अब अपने ग्राहकों के लिए लेकर आया है नूरानी मॉडेस्ट वियर एंड एसेसरीज, अ न्यू स्टाइल ऑफ फैशन स्टोर। यहां आपको मिलेंगे नकाब, डिजाइनर अबाया, फैंसी स्टोल्स, प्रेयर हिजाब, सूट्स, सूट पीसेस, लेगिंग्स, जैगिंग्स, प्लाजो पैंट के बेहतरीन कलेक्शन। तो आज ही हमारे यहाँ आए, हमारा पता है E6 डेली मार्केट बर्ड। कहते हैं कि अपनी जमीन अपना छत नसीब वालों की किस्मत में आती है। मन्नत इंटरप्राइज आपके ख्वाबों को करेगा साकार। बानपुर काला झरिया रोड, रिवर साइड लाइन, नबी नगर 9 घंटी पाइपलाइन रोड, प्लॉट फॉर सेल, वो भी आपके बजट में। आज ही कांटेक्ट करें 8250-259-567। फर्स्ट श्राइन नर्सिंग होम, रहमत नगर की पहली नर्सिंग होम, जहां अफोर्डेबल प्राइस पर आपको मिलेंगे बेहतर इलाज। गेट बेटर एट द प्लेस वेयर यू लिव। हमारे यहां 15 बेड्स विद सेंट्रलाइज्ड ऑक्सीजन, सीजर, ओपन सर्जिकल सर्जरी, लैब्स एवं एक्सपीरियंस्ड डॉक्टर्स की व्यवस्था है। हेल्थ आपकी, फिक्र हमारी। हमारा पता है आजाद नगर मेन रोड, बर्नपुर, पश्चिम बर्धमान। फोन नंबर 9474160563। नीड बेस्ड हॉस्पिटल एंड मेडिकल इंस्टीट्यूट विच इज एक्सेसिबल एंड अफोर्डेबल टू ऑल, बिकॉज योर हेल्थ इज आवर प्रायोरिटी।
100 बेडेड आईपीडी यूनिट, सुपर स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स के साथ ही साथ यहां कई तरह की फैसिलिटीज उपलब्ध है, जैसे इमरजेंसी 24/7, मॉड्यूलर ओटीज, आईसीयू, एनआईसीयू, एचडीयू, फार्मेसी 24/7, डे केयर यूनिट, डायलिसिस यूनिट, डेंटल यूनिट, डायग्नोस्टिक एंड पैथोलॉजिकल सर्विस विद फास्ट, फ्रेंडली, एक्यूरेट एंड अ हायर लेवल ऑफ केयर फॉर यू। हमारा पता है भगत सिंह मोड, आसनसोल, 713304। कॉन्टैक्ट नंबर 9123873265, 9609002666, 6295280253। कलेक्शन, शादी ब्याह और ईद जैसे खास मौके को और भी शानदार बनाने के लिए हमजा कलेक्शन लेकर आया है ढेरों स्टाइल और डिजाइन के लेडीज ड्रेसेस, जैसे सलवार सूट, गरारा, लहंगा, घाघरा, क्रॉप टॉप, वो भी होलसेल प्राइस पर। तो इसे कहीं और क्यों जाना, हमजा कलेक्शन ही आना। हमारा पता है रेल पार, कुरैसी मोहल्ला, नियर ऑटो स्टैंड। वक्फे के बाद एक बार फिर से आप सभी का इस्तकबाल है। इन दोनों रेलवे को लेकर तरह तरह की खबरें सामने आ रही हैं, कभी स्कूल पर बुलडोजर तो कभी दुकानों मकानों को हटाने का नोटिस, तो कभी ईस्टर्न रेलवे स्कूल को बंद करने की बात कही गई। वहीं अब रेलवे के जरिए आसनसोल रेलवे अस्पतालों के यूनिट को बंद करने की खबर आ रही है। इसी के खिलाफ में आज NFIR की निगरानी में ईस्टर्न रेलवे मेंस कांग्रेस की तरफ से आसनसोल ट्रैफिक रेल कॉलोनी स्वास्थ्य केंद्र के सामने एहतजाज किया गया। संविधान के द्वारा आपको जो अधिकार दिया हुआ था, स्वास्थ्य का अधिकार, रेलवे क्वार्टर में रहने का अधिकार, हॉस्पिटल में आपको और आपका फैमिली को ट्रीटमेंट करने का अधिकार, ये अधिकार के ऊपर में जो अंकुश लग रहा है भारत सरकार का, हम लोग रेल कर्मचारी इसका खुल्लम खुल्ला विरोध करते हैं। इसलिए समान साथी सोच मेरा, आप इस आदेश को, ये जो हम लोगों के ऊपर में पहाड़ जो आया है, एक काला कानून आया है कि हम रेल कर्मचारी का, जो तमाम साथी से मेरा निवेदन है कि आप यूनाइट होइए। जब तक यूनाइट नहीं होइएगा, ये सरकार एक एक करके हम लोगों के ऊपर में अत्याचार करेगा। तमाम साथी से मेरा निवेदन है, मेंस कांग्रेस के साथ जुड़िए। तमाम साथी को मैं धन्यवाद देते हुए मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। देखो, NFIR के आदेश पर पूरे भारतीय रेल में आज हेल्थ यूनिट में हम लोग 10 मिनट 15 मिनट का हर जगह गेट मीटिंग कर रहे हैं। गेट मीटिंग करने का मुख्य उद्देश्य है कि ये भारतीय सरकार जो हम लोगों को रेलवे का जो हॉस्पिटल, जो हम लोगों को कर्मचारियों को जो सुख सुविधा प्रदान किया गया था कि हम लोग अपने परिवार का, अपने रेल कर्मचारी का हमने DMO हॉस्पिटल में हम लोग अपना ट्रीटमेंट करावेंगे, वो अभी आदेश आ रहा है, DMO हॉस्पिटल हेल्थ यूनिट बंद होने वाला है। इसी संदर्भ में हम लोग हर जगह गेट मीटिंग कर रहे हैं और इसका प्रतिवाद कर रहे हैं, और हम लोगों का जो अधिकार दिया गया था ट्रीटमेंट कराने का, आप सपोज कीजिए कि एक रेल कर्मचारी अगर 12 बजे रात में अगर उसकी किसी को तबीयत खराब होता है तो रेल कर्मचारी कहाँ जाएगा। हम लोग DMO हॉस्पिटल को मोबाइल करते थे, मैसेज देते थे, ट्रीटमेंट होता, एम्बुलेंस आता था, ट्रीटमेंट होता था। अगर हॉस्पिटल मेरा बंद हो जाएगा तो हमारा, हम जो 16-17 हजार कर्मचारी है आसनसोल डिवीजन में काम करने वाला, आखिर वो कहाँ जाएगा, उसका फैमिली है, बच्चा है, साथ साथ रिटायरमेंट कर्मचारी है। इसलिए करके आज हम लोग हर 15-20 मिनट का हर यूनिट पर हम लोग इसका एक प्रतिवाद का आयोजन किए हैं। हम यहाँ ऑन करके हम लोग चंदमारी जाएंगे, चंदमारी से फिर हम लोग महानी हेल्थ यूनिट जाएंगे, और ये जो आयोजन हुआ है NFIR का आदेश हुआ है। हम लोग नेशनल फेडरेशन ऑफ रेलवे रघुवैया, उन्होंने हम लोगों को आदेश दिया, और हमारा सेंट्रल नेता जनरल सेक्रेटरी प्रेसिडेंट, उनके आह्वान पर हम लोग हेल्थ यूनिट में जाकर इस प्रतिवाद सभा। आपका नाम? मेरा नाम श्री दशरथ ठाकुर, वाइस प्रेसिडेंट सेंट्रल, कैंपिंग एट आसन। आप कौन? को সেই দিনই এন্ট্রি করে দেবো, কারণ রেশন কার্ড পাওয়াটা এখন অত্যন্ত
কার্ডের জন্য অপেক্ষা করতে হবে সেটাও না, সেটা অ্যাপ্রুভ হয়ে গেলে ডিপার্টমেন্ট क्या लेके मीटिंग हो आज के मीटिंग हो जिला परिषद समस्त कर्मदक्ष सभापति सहकारी सभापति वीडियो एवं ब्लॉक स्तरीय सभापति मैडम जरा सर जरा मीटिंग करा विभिन्न उन्नयन जो कार्यक्रम आई आलोचना विभिन्न सरकारी प्रकल्प नहीं आलोचना कर प्रोग्रेस द्वारे सरकार ने कि आलोचना द्वारे सरकार कल के देखे शुरू हो गए सेटार जो पद्धतिगुलो प्रस्तुति जगह आता रिव्यू करा नाज़रीन आज की खबरें बस यहीं तक, इसी तरह की खबरों के लिए बने रहें खबर आसनसोल के साथ, अल्लाह हाफिज़। आसनसोल नगर निगम के तत्वधान में मिशन निर्मल बांग्ला को सफल बनाएं। हमारी प्रतिज्ञा हमारा घर। एक बात सभी याद रखें, कचरा जहां तहां ना फेंके। कौन सा कचरा कहां डालना है अच्छी तरह से समझना है। स्वयं जागरूक हो औरों को भी जागरूक करें। रिड्यूस रीयूज और रिसाइकिल प्रक्रिया को अपनाएंगे, सुंदर स्वस्थ आसनसोल बनाएंगे। आसनसोल नगर निगम के ग्रीन और ब्लू बीन का सही इस्तेमाल करें, प्लास्टिक का व्यवहार ना करें और लोगों को भी जागरूक करें। सुंदर परिवेश गढ़े, स्वस्थ रहे। आसनसोल नगर निगम सदैव आपकी सेवा में उपस्थित है। क्लीन आसनसोल, ग्रीन आसनसोल।